एक बहुत ही मार्मिक गीत प्रस्तुत कर रहा हूँ। इस गीत में कवि ने बड़ा सुंदर लिखा है कि ये जो मनुष्य का शरीर है ये परमपिता परमात्मा का कारखाना है। इसके अंदर दिन रात काम चलते हैं और क्या क्या इसके अंदर चीज बनती है। आइए इस गीत में सुनिए और आनंद लीजिए, गौर से सुनिएगा। हाथ कानों पर करो कोशिश दबाने की, पिघा कर हाथ कानों पर करो कोशिश दबाने की। तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की, तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की। टिका के हाथ कानों पर करो कोशिश दबाने की। दिन रात चलती हैं मशीनें कौन सी अंदर, सदा दिन रात चलती हैं मशीनें कौन सी अंदर। उबलने की रगड़ने की ध्वनि पिसने पिसाने की, उबलने की रगड़ने की ध्वनि पिसने पिसाने की। टिका के हाथ कानों पर करो कोशिश दबाने की, तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की। न गेहूं में न चावल में न सब्जी में न दालों में, न गेहूं में न चावल में न सब्जी में न दालों में। बदन में खून बनता है विधि क्या है बनाने की, बदन में खून बनता है विधि क्या है बनाने की। टिका के हाथ कानों पर करो कोशिश दबाने की, तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की। लहू से मांस मज्जा से बने हड्डियों के ढांचे पर, लहू से मांस मज्जा से बने हड्डियों के ढांचे पर। पलस्तर साफ चमड़ी का कला देखो सजाने के, पलस्तर साफ चमड़ी का कला देखो सजाने की। पिता के हाथ कानों पर करो को
कोशिश दबाने तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की। प्रभु के कारखाने में नसों का जाल फैला है। प्रभु के कारखाने में नसों का जाल फैला, करोड़ों नाड़ियां इसमें नहीं ताकत गिनाने की। करोड़ों नाड़ियां इसमें नहीं ताकत गिनाने की। हाथ कानों पर करो कोशिश दबाने की तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की। जो बढ़िया माल बनता है इसी में खर्च होता है। जो बढ़िया माल बनता है इसी में खर्च होता है। मगर मल मूत्र को बाहर व्यवस्था है गिराने की। मगर मल मूत्र को बाहर व्यवस्था है गिराने की। हाथ कानों पर करो कोशिश दबाने की तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की। प्राणों के चलने से यहाँ सब काम चलते हैं। पथिक प्राणों के चलने से यहाँ सब काम चलते हैं। प्रभु के हाथ में शक्ति है प्राणों को चलाने की। प्रभु के हाथ में शक्ति है प्राणों को चलाने की। हाथ कानों पर करो कोशिश दबाने की तुम्हें आवाज आएगी प्रभु के कारखाने की। हाथ कानों पर करो कोशिश दबाने की।